क्या मेरी पैरेट फिश ने ऑस्कर फिश को मार दिया है? तो दोस्तों बात कुछ ऐसी हुई थी कि मैंने किसी रीजन से दोनों ऑस्कर को टैंक से बाहर निकाला था, जिसके बाद एक फिश मेरी स्ट्रेस में चली गई थी। अब जहाँ पर जाकर मेरी वो ऑस्कर रेस्ट कर रही थी, टाइगर ऑस्कर मतलब छिपी हुई थी, वो घर बनाया था पैरेट फिश ने खुद के लिए। इसने यहाँ पर खुद के लिए एक होल गुफा जैसी बढ़िया जगह बनाई है खुद के लिए, रेत साफ करके, इसलिए वो उसको उधर से उठा रही थी। बाकी टेंशन की कोई बात नहीं है, क्योंकि पैरेट फिश का मुंह बंद नहीं होता, उसको बाइट नहीं कर सकती, बस वो उसे धीरे धीरे चेज कर रही थी, जो उससे कोई नुकसान नहीं होगा।